أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزتها أعجزها وكذلك يفعلون. دیو استبداد جمہوری پارلیمنٹ کو دیو استبداد جمہوری پارلیمنٹ کو تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پر قائدین ایڈیٹوریل معلوماتی حریت کانفرنس جناب محترم قیوم صاحب شوکت صاحب شاہد صاحب درگر صاحب صاحب و دیگر بزرگ حضرات عزیزان ملت السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جماعتی حریت کانفرنس کی طرف سے جو آج یہ سیمینار منعقد ہو رہا ہے اس میں جو موضوع رکھا گیا ہے جموں کشمیر ایک خوبصورت جیل ہے اور اس خوبصورت جیل میں قاضی سکوتوں کی طرف سے انسانی حقوق کی کیا پامالیاں ہو رہی ہیں اس پر آپ نے مقررین حضرات کو سنا اور بڑی اچھی باتیں بنیادی باتیں اور ضرورت کی باتیں آپ کے سامنے لائی گئی. یہ سیمینار کا ہی ایک فائدہ ہے کہ ہم خیالات سنتے ہیں اور ہماری معلومات میں اضافہ ہو جاتا ہے اور ہمیں ایک جذبہ ابھرتا ہے کہ ہمیں ظلم کے خلاف اور جبر کے خلاف اور انسانی حقوق کی پامالیوں کے خلاف حرکت میں آنا چاہیے اور کسی بھی حال میں ہمیں ظلم کے ساتھ اور ظالموں کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک بڑی افادیت ہوتی ہے سیمینار میں, ایک اویئرنیس پیدا ہو جاتی ہے. اور محترم شوکت صاحب نے ضرورت کی بات کہی کہ ڈاکومنٹیشن ایک ضروری پہلو ہوتا ہے جدوجہد میں, جو قتل ہوتے ہیں, عزت ریزیاں ہوتی ہیں, بستیاں اجاڑی جاتی ہیں, ان سب کی ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے تاکہ اس کا ریکارڈ دنیا کے سامنے رکھا جائے اور پھر جدوجہد میں جو ضروریات ہوتی ہیں ان کو بھی پیش نظر رکھا جانا چاہیے. یہ سب باتیں اپنی جگہ, لیکن بہرحال جو بھی حرکت مومنٹ کے لیے کی جائے وہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کا استفادہ کیا جانا چاہیے. خوبصورت جیل کی جو اصطلاح ہے, یہ 2004 میں جب یورپین یونین کا ڈیلیگیشن یہاں آ گیا تو یہیں حیدر پورہ کے مقام پہ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر از اے بیوٹیفل پرزن اور یہاں سب سے زیادہ جو فورسز کا جماؤ ہے پوری دنیا کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے. اور پھر تیسری بات انہوں نے یہ کہی تھی کہ جموں کشمیر کے مسئلے کا پائیدار جمہوری اور پرامن حل جو ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ جموں کشمیر کے عوام کو رائٹ سیلف ڈٹرمنیشن کے استعمال کا موقع دیا جانا چاہیے. تو ہم نے اسی نسبت سے آج کے اس سیمینار کا موضوع چنا ہے. تو یہ خوبصورت جیل جو جس کی خوبصورتی ہمارے لیے وبال بن چکی ہے کہ ہندوستان اس کی خوبصورتی پر فریبتا ہے اور ساری دنیا کے لوگ جو ہیں اس کی خوبصورتی پر فریبتا ہے اور اس کی خوبصورتی کو پامال کرنے کے لیے وہ بڑے ڈری ہیں, بہت ہی بار بھی کا مظاہرہ کر رہے ہیں.
में इसकी खूबसूरती पामाल हो और यहाँ के जो लोग हैं वो चाहे रहें या न रहें लेकिन ये खूबसूरत जमीन हमारे कब्जे में रहे, ये उनकी कोशिश होती है। और यही इसी कोशिश का हम आज देख रहे हैं गुज़श्ता 64 वर्ष से। और आज भी हम ये कह रहे हैं कि भाई हिंदुस्तान जो यहाँ जम्मू कश्मीर के पूरे खत्ते पे जो उसकी हैसियत है वो एक गासिप की हैसियत है, वो एक काबिज की हैसियत से ये फोर्सफुल ऑक्यूपेशन है, जबरी कब्जा है और इसका कोई जवाब नहीं है। और जहाँ कहीं ये जबरी कब्जा होता है फौज की बुनियाद पे, ताकत की बुनियाद पे, बंदूक की बुनियाद पे, गोली की बुनियाद पे और असलाह की बुनियाद पे, वहाँ आप देखेंगे कि वहाँ इंसानों की कोई कद्र कीमत नहीं होती है और वहाँ इंसान पामाल किए जाते हैं, इंसानी और अखलाकी कदरें। कुरान पाक की जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है उसमें इसी हकीकत की तरफ इशारा किया गया है, बल्कि इसकी जुबान से इरादा का रूपा लेता हूँ कि दुनिया के ताकतवर ममालिक, दुनिया की ताकतवर कुवतें जब किसी खत्ते जमीन पे काबिज हो जाती हैं अफसदुआ, वो वहाँ फसाद कायम करते हैं। और ये फसाद की सूरत हमने हरी सिंह के 100 साल दौर में भी देखी और 47 से लेकर आज तक ये फसाद की सूरत हाल का हम ऐनी मुशाहिदा कर रहे हैं। अफसदुआ, वहाँ फसाद कायम करते हैं, इज्जतें लूटते हैं, असमतें लूटते हैं, बस्तियाँ उजाड़ते हैं और जवानों को इंट्रोगेशन सेंटरों में सरों के बल लटकाया जाता है, उनके जिस्मों पे रोलर फेरे जाते हैं, उनके जिस्मों उनको जलते हुए स्टोव पे जलाया जाता है, यहाँ तक कि उनके जिस्मों में लोहे की सलाखें तक दाखिल कर दी जाती हैं और इस तरह और गिरफ्तार करने के बाद लापता कर दिया जाता है, कोई अता पता नहीं होता है गिरफ्तार किया गया फोर्सेस की तरफ से या पुलिस की तरफ से, सीआरपीएफ की तरफ से, बीएसएफ की तरफ से या रेगुलर आर्मी की तरफ से। तो गिरफ्तार किए जाने के बाद कहाँ रखा गया उसको, एक आज गिरफ्तार करते हैं तो कल इनकार करते हैं कि हमने किसी को गिरफ्तार नहीं किया। तो ये सूरत हाल जो है ये सारी सूरत हाल अफसदु के जुमरे में आती है, वो फसाद कायम करते हैं। और ये फसाद हम देख रहे हैं भारत की जो कुव्वत की बुनियाद पे, ताकत की बुनियाद पे यहाँ कब्जा है, इसमें हम देख रहे हैं कि फसाद हर चार तरफ बिखरा हुआ है और उसी का गलबा है। और फिर दूसरा काम वो क्या करते हैं, इज्जत और जो इज्जत वाले लोग होते हैं उनको जलील करते हैं, उनको खार करते हैं, उनकी इज्जत के साथ खिलवाड़ करते हैं, ये दूसरा काम होता है उनका। कालत इन्नल मुलूक इज़ा दखलु क़रियतन अफसदुहा वजअलु इज्जता अहलिहा अज़िल्ला वकज़ालिक यफ़अलून। और तारीख के हर दौर में ऐसा ही होता चला आ रहा है। तो ये हकीकत हमको तस्लीम कर लेना चाहिए कि भारत का जो यहाँ जबरी कब्जा है, इस कब्जे को हमें किसी भी हैसियत से सनद जवाज अदा नहीं करना है, बल्कि इसके खिलाफ हमारी जद्दोजहद जारी व सारी रहनी चाहिए। और इसमें जो आज एक मसला उभरा है, कई हमारे यहाँ जो सिविल सोसाइटी वाले हैं, इदारा है, ग्रुप्स हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई यहाँ जो नामालूम कब्रें हैं उन कब्रों का इहाता किया जाए, बताया जाए कि कितनी कब्रें हैं और कहाँ कहाँ हैं। अभी तो सिर्फ 4-5 अजला में शुमार किया गया है कि भाई कितनी कब्रें हैं और ये 6,500 कब्रें अब तक उनकी निशानदेही हुई है, लेकिन सिर्फ 5 अजला में। अब अगर आप जम्मू कश्मीर के 20 अजला में जाकर देखेंगे कि कहाँ कहाँ ये लोग दफन किए गए हैं जिनको गिरफ्तार किया गया था और उन कब्रों पर कोई निशान नहीं है, नहीं बताया जा सकता यकीन के साथ कि उन कब्रों में कौन लोग दफन किए जा चुके हैं, लेकिन जब 20 अजला में जायजा लिया जाएगा पुंछ और राजौरी में जो इतलात हैं अखबार के जरिए वो 400 के करीब, 4,000 के करीब वहाँ कब्रें हैं,
अगर आप दूसरे किश्तवाड़ जाएंगे, बदरवा जाएंगे, डोडा जाएंगे, भूल गुलाबगढ़ जाएंगे, कठुआ जाएंगे और दूसरे अजला रामबन जाएंगे, बाजार जाएंगे और वहाँ जो पहाड़ हैं, जंगलात हैं, वहाँ जाकर आप कब्रों का हिसाब करेंगे तो ये बहुत ज्यादा तादाद बनेगी इन कब्रों की जिनमें हमारे लोग दफन किए जा चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है जिसकी तरफ आलमी बरादरी को तवज्जो देनी चाहिए। हम इस सिलसिले में भी काम कर रहे हैं। हमने अकवाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जो है बान की मून साहब, हमने उनको भी खत लिखा है, उनको भी खत भेजा है कि इस तरह यहाँ कब्रों की निशानदेही हुई है, इन पर आप आर्मी सतह पे आप एक नोटिस ले लें और ये जो आपका वार ट्रिब्यूनल बनता वार क्राइम्स के लिए जो ट्रिब्यूनल आप लोगों के तहत बनता है या आप पर जिम्मेदारी आयद होती है कि ऐसे कंफ्लिक्ट एरियाज जो हैं जहाँ जंगें चल रही हैं, जहाँ आजादी की युद्ध चल रही है और वहाँ जो कारण स्रोतों की तरफ से जो इंसानी खून बहाया जा रहा है उसका उसकी आपकी मन से भी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसका नोटिस ले लें। और इसी तरह हमने भारत के पार्लियामेंट तमाम पार्लियामेंट के मेम्बरान जो भारत के हैं उनको भी हमने एड्रेस किया है, उनको भी हमने खतूत भेजे हैं। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के मेम्बरान को भी हमने खतूत भेजे हैं और उनको भी हमने कहा है कि आप अपने यहाँ पार्लियामेंट में इस मसले को उभारिए और इस मसले की तरफ आर्मी तवज्जो मबजूल करिए। और इस तरह हम कोशिश कर रहे हैं कि भाई आर्मी बरादरी इस मसले पर अपना अपनी तवज्जो मबजूल करे और हम जो मजलूम लोग हैं उनकी मजलूमियत को वो उभारें ताकि भारत को ये एहसास हो जाए कि हम जम्मू कश्मीर के यहाँ खत्ते में जुल्म कर रहे हैं और यहाँ के लोगों के साथ हम बहुत ही बेरहमी के साथ पेश आ रहे हैं। एक जरूरत है कि भाई इस मसले की तरफ आदमी तवज्जो मंजूर की जाए, लेकिन हमें इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि हमारे साथ चूंकि यहाँ मुस्लिम अक्सरियत है जम्मू कश्मीर में और जम्मू कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत ही यहाँ हिंदुस्तान के फौजी कब्जे के खिलाफ है और यहाँ जो हमारी हिंदू बरादरी है या हमारी सिख बरादरी है या डोगरा बरादरी है तो वो बहरहाल समझते हैं कि हिंदुस्तान का यहाँ कब्जा जो है वो हमारा कब्जा है और हमें इसकी हिफाजत करनी चाहिए, उनकी सोच यही है। लेकिन बहरहाल एक बात हमें वाजे कर लेनी चाहिए बिल्कुल खुलकर, वो ये कि जम्मू कश्मीर का सारा खिता मुतनाज़े है, चाहे वो आजाद कश्मीर हो, गिलगित हो, बल्तिस्तान हो, चाहे जम्मू सूबे के तमाम अजला हो, चाहे वादी कश्मीर के अजला हो, सारा ये मुतनाज़े खिता है और हम जो राइट सेल्फ डिटर्मिनेशन का मुतालबा करते हैं वो सिर्फ मुसलमान कम्युनिटी के लिए ही नहीं कर रहे बल्कि हम पूरी मुस्लिम आबादी के लिए ये डिमांड, ये पूरी जो जम्मू कश्मीर के खत्ते की आबादी के लिए हम ये मुतालबा करते हैं। और इस मुतालबे में कोई फिरका परस्ती नहीं है, कोई इसमें फिरकेदाराना ये सोच कार फरमा नहीं है बल्कि एक इंसानी मसले की हैसियत से हम चाहते हैं कि इंसानी मसला है, हम सबसे पहले इंसान हैं और उसके बाद हमारा फेथ जो है, हमारा दीन जो है वो इस्लाम है और हमें इस्लाम से ही रहनुमाई हासिल करना है अक्सरियत होने की बुनियाद पे और हमारे ईमान की बुनियाद पे, यकीन की बुनियाद पे, इसलिए कि इस्लाम सबसे ज्यादा इंसानियत का एहतराम करता है। जैसे नबी साहब मोहम्मद नबी साहब की जुबान से आपने सुना कि रसूल पाक ने जो इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी दी है, जमानत दी है, वो तो आज 1400 साल के बाद आज वो चीजें सामने आ रही हैं। दुनिया के जो अपने आप को महजूब कराने वाले ममालिक वो कहते हैं कि इस तरह इंसान की हकूक की पामालियां नहीं होनी चाहिए और इंसानी हकूक की वो तशरीह करते हैं क्या क्या हकूक हैं, लेकिन ये चार्टर हमें बहुत पहले मिल चुका है
और बहुत ही ऐसा चार्टर है जिसका कोई बदल नहीं हो सकता, जिसका कोई मुकाबला नहीं हो सकता, जिसकी कोई मिसाल पेश नहीं की जा सकती। और ये एक ऐसा चार्टर है कि आज गए गुजरे दौर में भी इसका बहुत हद तक मुस्लिम कम्युनिटी और मुस्लिम मिल्लत की तरफ से एहतराम होता है। इसको इस पैमाने से नहीं देखना चाहिए कि कोई मजलूम अगर बंदूक उठाता है अपना हक हासिल करने के लिए तो उसको दहशतगर्दी से ताबीर किया जाए और फिर पूरी मिल्लत को उस दहशतगर्दी के जुर्म में नामनिहाद जुर्म में मुलव्वस किया जाए, ये हकीकत नहीं है। हकीकत ये है कि इस्लाम सबसे ज्यादा अमन की जमानत देता है, सबसे ज्यादा इंसानी हकूक के एहतराम की तालीम देता है, सबसे ज्यादा वो इंसान की इज्जत आजरू उसके माल जान के तहफ्फुज़ की जमानत देता है, उसके मजहब और अकीदे की जमानत देता है। लेकिन अफसोस ये है कि ये इस्लाम का मॉडल जो है वो आज दुनिया में कहीं हम सामने नहीं ला रहे। ये कमी है, बहुत बड़ी कमी, और इस कमी का बहरहाल हमारी कोशिश रहनी चाहिए कि इस कमी का इजाला हो। डॉक्यूमेंटेशन की बात है, हमारे यहाँ IKS का एक इंस्टीट्यूशन चल रहा था, बदकिस्मती से वो बंद हुआ। उसका जो दायरे अमल था वो उन्होंने जो अपने दौर में डॉक्यूमेंटेशन की बहुत ही मिसाली थी और बहुत ही मुस्तनद डॉक्यूमेंटेशन थी जो कुछ भी उन्होंने लिटरेचर तैयार किया था, लेकिन बदकिस्मती से उस इदारे को चलने नहीं दिया गया और खुद अपने हाथों से इस घर को आग लग गई। घर के चराग से ही उस इंस्टीट्यूशन को जलाया गया और भस्म किया गया, पाकिस्तान में बदल दिया गया। और वो जो एक बहुत तामीरी काम हो रहा था उस तामीरी काम से हमारी इस जद्दोजहद को मालूम रखा गया। लेकिन मैं ये बताऊंगा आपको कि ये डॉक्यूमेंटेशन की कमी नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन हो रहा है। आप देखिए कश्मीर पर कितनी किताबें लिखी जा रही हैं। मेरे मुताले में इस वक्त किताब है MS पांपोरी की कश्मीर इन चेन्स, वो किताब अगर आप पढ़ेंगे उसमें भी आपको पता चलेगा कि यहाँ किस तरह इंसानी हकूक की पामालियां हो रही हैं। जगमोहन के दौर में कितनी यहाँ का प्रगारतगरी हुई है वो उसका सारा खाका आपके पास मौजूद है, और अंग्रेजी में लिखी हुई किताब है। ये नहीं है कि वो यही पढ़ी जा रही होगी, वो गैर ममालिक में भी जा रही होगी वो किताब, वहां भी उसको पढ़ा जा रहा होगा और वहां भी उनको पता चल रहा होगा कि भाई यहाँ क्या कुछ हो रहा है। लेकिन जैसा आपको बता भी गया कि यहाँ तेल के चश्मे नहीं है कि अमरीका में उबार आ जाए और अमरीका के मुंह में पानी आ जाए कि भाई हम तेल के चश्मों पर कब्जा करें, जैसे बगैर किसी जवाब के उन्होंने इराक पर कब्जा किया 23 मार्च को 2003 में, और इसी तरह अफगानिस्तान में मादनियात हैं और अफगानिस्तान एक ब्रिज है सेंट्रल एशिया तक जाने के लिए, और अमेरिका चाहता है कि हम सेंट्रल एशिया तक भी जाएं, इसीलिए वो अफगानिस्तान को ताराज कर रहा है। अफगानिस्तान को ताराज करने में अमेरिका के लिए हम लोगों ने निशाने पेश किए कि हमारे शाहों पर सवार हो जाओ और अफगानिस्तान को ताराज करो। ये हम ही लोग हैं जो इन एजेंसियों इन साम्राज्य कुवतों के मददगार बनते हैं। तो इस जिस तरह उस वक्त का जो पाकिस्तान का सर था जिसने 9/11 के बाद अनकंडीशनल सरेंडर किया, उसी सरेंडर की सजा अफगानिस्तान के मासूम लोग भी भुगत रहे हैं, और अब खुद पाकिस्तान अमेरिका की जारियत का निशाना बन रहा है। तो ये अपनों की ही कारस्तानियां हैं जिनका हम शिकार हो रहे हैं। आज आप देख रहे हैं अपने युद्ध पेश में यहाँ जो हिंद नवाज पार्टियां हैं उनका उनके कहने में उनकी तकारीर में उनके अमल में आप कितना तजाद पाएंगे। आप देख रहे हैं कि सारी पार्टियां जो कह रही हैं वह हिंदुस्तान के साथ जो इलाक है वो हतमी इलाक का ऐलान करते हैं, बाज़ाब्ता उसकी सुर्खियां अखबारात में आती हैं, इलाक हतमी है। उसके बाद आप कह रहे हो कि मैं कश्मीर का मसला हल करो, उसके बाद कश्मीर का मसला हल करने का आपका नारा जो है वो तो बेमाना बन जाता है। आप तो मानते हैं हिंदुस्तान
क्या कहा जबरी कब्जा। आप तो तस्लीम करते हैं हिंदुस्तान का वो इलाहाब जिसकी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन उसके बाद भी आप लोगों को धोखा देते हैं कि भाई कश्मीर का मसला हल करो। कश्मीर के मसले का हल तो बुनियादी ये है कि भाई जम्मू कश्मीर में जो काबिज फोर्सेज हैं वो विड्रा करें और जम्मू कश्मीर के आवाम को हक खुद इरादियत के इस्तेमाल का मौका दिया जाए। लेकिन आपको बहरहाल धोखा दिया जा रहा है और धोखे में आती है ये कौम धोखे का हर वक्त शिकार हो जाती है। इस कौम की इस कमजोरी को हमने बार बार एड्रेस करना है कि आप अपनी इस कमजोरी को दूर करिए। 2008 में लाखों लोग ये ईदगाह में आ गए, लाखों लोग टूरिस्ट सेंटर में आ गए, लाखों लोग सड़कों पर आ गए, लाखों लोगों ने बेजुबान कहा हम क्या चाहते हैं आजादी। और फिर जब 2008 के बाद असेंबली का बिगुल बजा तो सबने कहा हम क्या चाहते हैं ट्रांसफार्मर, सबने वोट डाले और वोट डालने के लिए वो लोग निकले। ठीक है, इलेक्शन जो है या वोट डालना जो है वो हमारी मूवमेंट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा इस हैसियत से कि मसले कश्मीर की मुतनाज़े हैसियत खत्म हो जाए, इसका कोई जवाब नहीं है। लेकिन आप ये नहीं देख रहे कि हिंदुस्तान इसको किस तरह इस्तेमाल कर रहा है, हिंदुस्तान किस तरह दुनिया को बता रहा है कि भाई वहां के लोग को हमको वोट देते हैं, उनको तो हमारी जमहूरियत पे एतमाद है, वो हमारी जमहूरियत का साथ दे रहे हैं। तो हिंदुस्तान जिस मकारी के साथ इसको इस्तेमाल कर रहा है उसके पेश नजर हमारे लोगों को सोचना चाहिए था कि भाई हम वोट का इस्तेमाल ना करें। और फिर वोट उन लोगों को दिया जा रहा है जिनके हाथ हमारे जवानों के हमारे शहादा के खून से भरे हुए, उन्हीं लोगों को वोट दिया जा रहा है, उन्हीं लोगों को कुर्सी पर बिठाया जा रहा है। ये एक कमजोरी है, जब तक हम अपनी कमजोरियों का इलाज न करें उस वक्त तक बहरहाल हमारी जुद्दजहद जो है वो बहरहाल उस कोट के साथ उस यकसुई के साथ और नतीजा खेज अमल के हुसूल के लिए आगे नहीं बढ़ सकती। इसलिए हमें अपनी कमजोरियों का इलाज करना चाहिए। और फिर आप देख लीजिए कि ये जो कब्रों का मसला है और फिर ये जो हम देख रहे हैं कि भाई यहाँ जो हुकूक की पामालियां हो रही हैं और किस तरह यहाँ जबानें बंद की जा रही हैं, किस तरह यहाँ जो आजादी पसंद लोग हैं उनको जेलों में ठोंसा जा रहा है, हाउस अरेस्ट रखा जा रहा है, नजरबंद रखा जा रहा है, मिहिनों नजरबंद रखा जा रहा है। हाँ, मेरा भी हाल अगर आप देखेंगे रमजान मुबारक के महीने में भी कोई भी जुमा की नमाज अदा करने का मौका नहीं दिया गया और फिर भी हुकूमत कहती है कि नहीं ये आजाद है, ये हर जगह जा सकता है। लेकिन सूरत हाल ये है, बाहर आप इस वक्त भी पुलिस देख रहे हैं और इनकी ये वनटन गाड़ी जो है हमारे गेट पे लगी रहती है 24 घंटे। और आज भी आप देख रहे हैं सेमिनार में आप पुलिस ऑफिसर जो हैं बैठे हैं जीपू में मुआयना कर रहे हैं कौन यहाँ आता है और फिर यहाँ आने वालों की मुलाकात के लिए आने वालों का उनका